निभाना। तो एक्चुअली दो किरदार है, एक है आदिल का और एक है मिर्जा का। तो फर्स्ट वी वर्कड ऑन आदिल अ लॉट, एक्चुअली वी वर्कड ऑन बोथ साइमल्टेनियसली, एंड व्हेन आई हर्ड द स्टोरी आई न्यू दैट यू नो द होल फिल्म डिपेंड्स ऑन माय एबिलिटी एज अ राइडर एंड एन आर्चर, बिकॉज मिर्जा इज द बेस्ट यू नो, एंड आई नेवर बीन ऑन अ हॉर्स, सो इट साउंड्स वेरी इजी बट एक्चुअली व्हेन यू स्टार्ट doing it, you know, and then you know the script, so you know how sir is going to shoot it. It's not like other films where, you know, you cut to your close up and then you cut to the stunt double. It's not one of those films. You know, I knew the level that I had to kind of reach to, and I moved away to Delhi for 6 months first, because there, you know, Bombay doesn't have too many places where you can learn that skill. So I learned the basics there for 6 months, and I had a lot of falls. Then I came back, then we continued, and you know, I mean, it's a 20-minute answer. I can't really sum it up for you, but you know, it was basically very difficult. Thank you, Harsh. Thank you so much. Is there a question Harsh, for Harsh. Sayami? Is there a question for Sayami? Yes, ma'am, in the blue. Go Hi, for it. Sayami. Hi, namaste. Namaste. You both looking very stunning. Thank you so much. My question is for you and Harshvardhan both. As we just heard Anil ji said ki Kapoor Parivar has given a greatest contribution to the films, and so is you. Thank you. Your family is also very much connected and given a lot of contribution industry. आप दोनों कितना pressure महसूस करते हैं इस वक्त? Film release पर है और बहुत ज्यादा लोग आपसे उम्मीदें रखे हुए हैं. Ma'am, pressure तो मतलब I hope at least I'll speak for myself, if I kind of have 5% of the genes that my grandmother or my aunt has, तो ऐसे लगेगा कि थोड़ी बहुत acting आती है, but pressure नहीं है क्योंकि दोनों हर्ष ने और मैंने we've given it our best, and when we have guidance like Rakesh sir and Gulzar sahab, it makes life much easier. So we have given it our best and we hope people like it. मेरा सवाल हर्ष on your left. On your left. Harsh, अभी आपको जवाब देना बाकी है. कौन से क्वेश्चन का? Do you feel the pressure? Yeah, no. I think you know. I think when you kind of believe in something so much and you work for so long with so much honesty and you know you basically leave behind your life and you sacrifice so much. Eventually, when you're performing with that honesty in your heart and your mind. It you know you can the audience can feel it in the in when they watch it, and I you know that's all you can really do. So I don't think it's very intelligent to feel creative pressure in terms of commercial expectations, because you're somebody's son and all of that stuff. I feel there's nothing I can do about that, so whatever has to happen will happen. मेरा सवाल गुलजार साहब से है. गुलजार साहब, okay we'll take that question. गुलजार साहब के लिए एक सवाल है. गुलजार साहब इधर देखिएगा. ऑन आवर लेफ्ट. देख लिया आप. हाँ, गुलजार साहब आपने धुनों पर बहुत बेहतरीन गाने लिखे हैं. बहुत सारे ऐसे नगमे लिखे हैं जिन जो पहले लिखे गए बाद में धुन बनाई गई. इसमें मिर्जिया में आपने क्या अनुभव रहे? आपने किस तरह से आपकी रचना प्रक्रिया रही है? मिर्जिया में कहानी ने खुद ही गीत लिखवा लिए मुझसे. जो कहानी थी और जो किरदार थे, जो कैरेक्टर थे, जब उनको बयान कर रहे थे तो उसमें एक फोकलोर की फील थी, एक फोकलोर का अंदाज था. तो वो उस कहानी के साथ अपने आप जब उसकी जबान बन जाती है गीतों की भी, जो कहानी की जबान हो. और एक तो ये कि स्क्रिप्ट के साथ बहुत कुछ लिखा गया, और मेरा ख्याल है पहली बार ये मैंने इतना ज्यादा बोझ उठा के इतने बड़ी उलझन में शंकर को डाल दिया था कि अब इसके ऊपर आप धुन बनाइए, मैं हमेशा आपकी धुन पर लिखता रहा हूं, अब आप इसका देखें क्या करते हैं. और उनका ये है कि मैं जैसे उस वक्त बात करते हुए भी मैंने कहा कि ये भरे हुए हैं पूरे मेलोडी से, इनको जरा सा हिला दो तो मेलोडी निकलने लगती है और बाहर आने लगती है. और बस वो उसके बाद मैं ओक सामने रख लेता हूँ जमा करने के लिए, और कहीं कहीं उन्हें ये के अल्फाज दिए, उन्होंने धुन भी बना ली, वहीं के वहीं बना ली, और उसके आगे की धुन बना ली, उससे अंतरे बना लिए. तो फिर देन यू हैव टू फॉलो इट, इट्स अ टू वे जर्नी. और वो
अगर आपने थोड़ा रियाज किया हो पिछले सालों में तो फिर आप शंकर के साथ काम कर सकते हैं। क्या बात है शंकर साहब आपसे हर्षवर्धन सॉरी बहुत कम्प्लीट द आंसर। गुलजार साहब से आप काम कर चुके हैं पहले भी कर किया आपने नित नए गुलजार क्या अनुभव रहा आपका काम करने का? मैं ये कहूंगा कि वो हमेशा ही नया गुलजार है हमारे लिए। एवरी डे इज अ न्यू एक्सपीरियंस एवरी डे इज अ न्यू सरप्राइज एंड कुछ ना कुछ हम लोग रोज सीखते हैं इनसे। तो इट्स बीन मैं क्या बताऊं कि ऑल आई कैन से इज हम लोग सब बहुत अपने आप को बहुत लकी समझते हैं कि वी आर इन एन इरा वेयर वी आर एबल टू वर्क विद अ मास्टरो लाइक गुलजार साहब। क्या बात है थैंक यू सो मच शंकर सर। सॉरी बिफोर द नेक्स्ट क्वेश्चन आई मस्ट से वी दीज आर बेगिंग फॉर माई अटेंशन। दलेर बाजी यूर लेजेंड यूर बैक ऑन द सीन राइट नाउ। जोरदार तालियां दलेर मेहंदी के लिए प्लीज। बट साथ साथ प्लीज एक फोटो इनके जूतों के साथ मेरी ले लीजिए। मेरे दोस्त हैं मीडिया वाले। डूड लुक एट दैट ब्लिंग आई लव इट। कैन आई प्लीज आस्क यू अ क्वेश्चन बिकॉज आई वुड लाइक टू। ऑलराइट कैन आई प्लीज पास द माइक टू दलेर साहब। थैंक यू। आपकी आवाज सुनकर सच कहूं आंसू आ गए। आपको आज के इस परफॉर्मेंस के बाद अपनी ऑडियंस से जो आपके फैंस हैं अपने मीडिया के भाई आपके मैसेज लेके जाएंगे आप क्या कहना चाहेंगे? मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं राकेश मेहरा जी का कि जो ये बिलीव रखते हैं प्यार करते हैं आवाज को पसंद करते हैं। तो काफी सालों से 5-6 सालों से बहुत ही आराम से बैठा हुआ था अपने शोज कर रहा था म्यूजिक काम करता हूँ सालों साल बिजी हैं पर फिल्मों में आप खुद ही जानते कोई गाना नहीं आ रहा था ना ही मैं गा पा रहा था क्योंकि जिस तरीके का माहौल चल रहा था उससे मुझे कुछ समझ नहीं आती थी कि किस तरीके का ये दौर शुरू हो गया है कैसे गाने शुरू हो गए हैं। तो जब मुझे बुलाया गया मिर्जा के लिए और मैं मुंबई आया और मुंबई आकर स्टूडियो में शंकर एहसान लोई साहब गुलजार साहब साहब बैठे हुए थे और पहुंचा जी हाँ जी मुझे क्या गाना है तो मुझे शंकर जी ने कहा कि आपने स्टोरी को ये एक हो रही है और आपने स्टोरी लाहौरों की बस्ती है इस तरह आपने बताना है स्टोरी को। तो मैं 15-20 मिनट बहुत ही सोच में पड़ गया कि मैं किस तरह बोलूं क्योंकि मेरी आवाज जो है वो गाने गाने के लिए तो है लेकिन उतनी अच्छी नहीं है जैसे ओम पुरी साहब गुलजार साहब की आवाज है लगता है कि फरिश्ते बोल रहे हैं बहुत कमाल। तो मुझे लगा कि मैं नहीं बोल पाऊंगा और फिर मैं सोचा कि अब थोड़ी देर और बिताया तो इन्होंने कहा कि अच्छा ये आप फिर साईं जहूर जी की बहुत बहुत अच्छी आवाज जो शुरुआत वो करते हैं मिर्जिया में बहुत बहुत सूफी फकीर हैं बहुत अच्छा नाम है उनका सूफी में तो उनकी आवाज सुनाई फिर कहा कि इसमें आप ये दो लाइनें ऐसे ऐसे आप गा दीजिए वादियां दूदियां कोहरे की तो वो मुझे बहुत अच्छी लगी। तब मैंने रिदम वगैरह बिल्कुल नहीं सुनी थी कि कैसी रिदम में क्या है और वो मैंने गाना गाया। फिर जब मैं वहां से निकलने लगा तो मुझे लगा मेरे दिल से एक आवाज आई कि मिर्जा अगर हो तो वो कैसा हो कैसी उसकी पहचान कैसी होनी चाहिए किस तरह उसे बुलाया जा सकता है। तो मैंने फिर गुजारिश की गुलजार साहब को राकेश जी को शंकर जी को कि मैं एक लाइन मिर्जा साहब और गाना चाहता हूं तो अगर आप बोलें तो बहुत बड़ी दरिया दिली है क्योंकि इतने बड़े कलाकार हैं उनके सामने कुछ कहना बहुत छोटी बात हो जाती है और निका जी ठीक है आप कीजिए। तब रब जानता है कि मुझे लगता है कि ये हर्षवर्धन जी श्यामी जी इनकी तकदीरों की वजह से ये सारे हम लोग जुड़े हैं इनकी तकदीरों की वजह से एक इतना बड़ा काम है क्योंकि मिर्जा साहबा जी बहुत बहुत मिर्जा साहबा बहुत बहुत छोटा सा टॉपिक नहीं है बहुत हम भी बचपन से सुनते हैं यहाँ पे आप सब ने लेकिन इसे बोलना इसे कहना और इसे गाना अगर रब की मेहर हो तभी हो सकता है क्योंकि बहुत बड़े और सच्चे आशिक हुए हैं हीर रांझा सोनी महिवाल तो इनके ऊपर गाना। तो फिर उन्होंने कहा कि ठीक है आप गाइए तो फिर एक ही बार में माइक के सामने मैं खड़ा हुआ और जो मेरे और
उस चीज को चार चांद लगा दिए शंकर एहसान जी की टीम ने, गुलजार साहब के बोल हैं और राकेश जी के। तो मैंने तो बहुत एक ही लाइन छोटी सी गाने की कोशिश की और रब ने गवाई। फिर मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इनकी वजह से आज जो म्यूजिक इंडस्ट्री का जो एक रुख है, दौर है, म्यूजिक इंडस्ट्री का म्यूजिक है, वो मिर्जा की वजह से बिल्कुल चेंज हो गया और बहुत साफ सुथरा और खूबसूरत प्योर इंडियन, ये जो गाना आप सुनेंगे ये प्योर इंडियन म्यूजिक है। ये जो ये वादियां दूतियां कोहरे की, ये जो गाना पूरा चल रहा है इसमें कहीं भी आपको वेस्टर्न या कहीं से यहां से म्यूजिक चुराया वहां से चुराया बिल्कुल नहीं, एक इंडिया की रूह है, प्योर इंडिया का म्यूजिक है और पहला म्यूजिक है। तो मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ आप सबका और मीडिया का भी और जितने भी फैंस हैं जिन्होंने सर आंखों पे बैठा लिया, और हम चाहेंगे कि इसी तरह आप इन दोनों स्टारों को, हमें, हम सबको ब्लेसिंग दीजिए कि और इसी तरह अच्छे अच्छे काम करते रहें। शुक्रिया, थैंक यू। माय फेवरेट मैन।